इंटरनेट का सबसे मिस्टीरियस पजल जिससे क्रिएटर एंड हैकर और दुनिया का हर इंसान आज तक अननोन है। 2012 में एक इमेज अपलोड हुई 4chan पर। इमेज के अंदर छुपा था सीक्रेट कोड। इस पजल का नाम था किकाडा 3301। तो किकाडा 3301 था क्या? तो इसमें क्रिप्टोग्राफी, लॉजिक और प्रोग्रामिंग यूज होती थी। पजल सोल्व करने पर रियल वर्ल्ड लोकेशन मिलती है पोस्टर के साथ। एंड किकाडा 3301 को आज तक पूरी तरीके से कोई एक्सप्लोर नहीं कर पाया, क्योंकि इसके अंदर है दुनिया के सबसे बड़े रहस्यमय पजल्स जिसको आज तक कोई सॉल्व नहीं कर पाया। सो रियल पावर हैकिंग में नहीं, दिमाग में होती है। और ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब